हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हैं एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक आहूजा कंपनी का 77 वाट का एक एम्पलीफायर आया है। तो इसका आप साउंड सुन सकते हो, कैसे साउंड आ रहा है। साउंड फटा फटा हुआ आ रहा है, देख सकते हो। एकदम से फटा फटा हुआ साउंड आ रहा है और उतना गेन भी नहीं है। गेन भी नहीं है, आप देख सकते हो। लेवल लाइट, एक दो लेवल लाइट जल रहा है। फुल वॉल्यूम करने से वो जो ग्रीन वाला लाइट है वो उसी तक जलता है, लेकिन रेड वाला में नहीं आता है। रेड जो एलईडी होता है ऊपर, वो नहीं आता है। तो आप देख सकते हो, मैं ओपन कर दिया एम्पलीफायर को और आप देख सकते हो यहाँ पे कैपेसिटर जो है, 5 कैपेसिटर लगा हुआ है, लेकिन इसमें 4 कैपेसिटर फुला हुआ, ये फटा हुआ भी है। तो अभी इसको क्लीन करते हैं, क्लीन करके वोल्टेज भी चेक करते हैं। पहले वोल्टेज ठीक ठाक आ रहा है कि नहीं, साउंड क्यों फटा फटा हुआ आ रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो वोल्टेज आ रहा है, ड्राइव वोल्टेज, वो सही आ रहा है। 5.7 5.7 ऐसा कुछ आ रहा है, दोनों साइड सेम सेम आ रहा है। और 22 वोल्टेज आ रहा है, जो कि ये जो मेन पावर ट्रांसफार्मर का वोल्टेज है, वो सही है। वो साउंड देने से अप डाउन करेगा वोल्टेज। जो कैपेसिटर वीक है, इसके लिए इतना नीचे जा रहा है वोल्टेज। कैपेसिटर फटा हुआ है इसलिए, नहीं तो 22 वोल्ट या तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा 18 वोल्टेज तक रहेगा, उससे नीचे नहीं जाएगा वोल्टेज वॉल्यूम देने से। तो अभी इसमें देखते हैं, इतना हीटिंग भी हुआ है इसमें, क्योंकि ये जो रजिस्टर है, ये मिट्टी वाला रजिस्टर, तो ये थोड़ा हीट हो गया है, दिखाई दे रहा है। तो पहले कैपेसिटर को रिप्लेस करेंगे और उसके बाद देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो सही है, और नहीं तो बाद में इसका प्रॉब्लम देखेंगे क्यों ऐसा हो रहा है, साउंड फटा फटा हुआ आ रहा है क्यों, और गेन भी नहीं है। तो एम्पलीफायर का जो चारों नाड़ है, इसको खोल लेते हैं पहले। खोल के आप देख सकते हो कि एक कैपेसिटर बोर्ड है, पावर बोर्ड है। तो एक कैपेसिटर का जो लेग है पहले ही टूट गया था, तो आपको खोल के दिखाता हूँ। ये कार्बन आके टूट गया है। अभी एक ही लेग है, आप देख सकते हो, ये एक लेग नहीं है इसमें। और जो तीनों कैपेसिटर है, ये भी ब्लास्ट हो गया था। हाई वोल्टेज के कारण ऐसा हो सकता है, क्योंकि कभी कभी ये तो भारे पे दिया हुआ होता है एम्पलीफायर। कभी कभी वो जो 440 लाइन है, जो आप दोनों को प्लस वोल्टेज बोलो, जो एसी लाइन में, उसमें लगा देते हैं कभी कभी। तो उस टाइम ऐसा होता है। आप देख सकते हो ये कैपेसिटर फट गया है। दोस्तों, अभी भी मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये भी कैपेसिटर फुल गया है। तो ये दो छोटा छोटा कैपेसिटर है, इसको भी रिप्लेस करेंगे क्योंकि ये भी फुला हुआ है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कोई मार्किंग किया हुआ नहीं है, तो आप देख सकते हो ये भी फट गया है। ये प्लस माइनस का कोई भी मार्किंग किया नहीं है बोर्ड में। तो अभी देख के खोलना होगा, फिर लगाना होगा, नहीं तो आपको नीचे देखना होगा डायोड के साथ, कौन सा ग्राउंड में गया है, कौन सा प्लस में गया है। अगर ऊपर से ऐसे ही लगा दोगे तो फिर से ब्लास्ट हो सकता है, अगर प्लस माइनस अगर उल्टा होगा तो। जो टेक्नीशियन या तो फिर प्लस माइनस उसका आता है कोई भी बंदा को, तो वो तो लगा सकता है। लेकिन अगर आप घर में खोलोगी तो उसमें प्लस माइनस आप मार्किंग कर लेना, नहीं तो बाद में आपको लगाने में प्रॉब्लम होगा। तो अभी बोर्ड को थोड़ा क्लीन करके और चारों कैपेसिटर नया लगा देंगे।
चार, सॉरी, 5 कैपेसिटर लगा हुआ है और एक लेग अभी भी खुला नहीं है क्योंकि इसमें टूट गया था। तो इस लेग को खोले थे। और ये आउज़ा मॉडल है, अच्छा क्वालिटी का एम्पलीफायर है। साउंड क्वालिटी भी अच्छा आता है इसका। तो आप देख सकते हो 25 वोल्ट 4700 mfd का कैपेसिटर है। तो अभी मेरे पास 2200 का कैपेसिटर है और 35 वोल्ट में है। ये 25 वोल्ट, ये 35 वोल्ट में मैं लगा रहा हूँ क्योंकि ये 22 तक जाता है वोल्टेज, आप देख सकते तो उसके जगह पे हम जो बड़ा वाला कैपेसिटर है, 4 मेन फिल्टर कैपेसिटर, तो इसमें पहले बड़ा वाला 3 कैपेसिटर लगा हुआ था, मैं अभी 4 ही लगाऊंगा उसको क्योंकि इसमें एमएफडी कम हो रहा है, इसलिए मैं 4 कैपेसिटर लगाऊंगा। एक को मैं जोगर करके लगाऊंगा और 3 तो उसी छेद में लगा दूंगा। और जो छोटा वाला कैपेसिटर है उसका वोल्टेज था 16 वोल्ट का और उसकी जगह पे मैं 25 वोल्ट का लगा रहा हूँ क्योंकि उसमें रजिस्टर होके ड्राइव वोल्टेज के लिए या तो फिर जो ड्राइवर बोर्ड के लिए वोल्टेज जा रहा है 12 वोल्ट रेगुलेट होके, रजिस्टर होके रेगुलेट होके जा रहा है, तो वो 25 वोल्ट लगाने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और जो बड़ा वाला कैपेसिटर है 35 वोल्ट में मैं लगा रहा हूँ ताकि ये फिर से ब्लास्ट ना हो। अगर हाई वोल्ट भी लगा दे, हाई वोल्ट पे भी लगा दे तब भी ब्लास्ट ना हो ये। तो अभी देख सकते हो, तो हाई वोल्ट पे तो लगाना नहीं चाहिए, और भी चीज़ ख़राब हो सकता है। तो अभी इसको लगा लेते हैं। पहले जो 3 पहले लगा हुआ था उसी छेद में तीनों को लगा लेते हैं और एक को अलग से लगाएंगे साइड में। और प्लस माइनस देख के मैं लगा रहा हूँ, कौन सा ग्राउंड कौन सा माइनस ये देख के लगाना होगा। मेरे भी गलती हो गया है, ये जो कैपेसिटर लगाया मैंने उल्टा हो गया है मेरा, तो इसको मैं खोल के उल्टा करके लगाऊंगा, नहीं तो ये कैपेसिटर भी ब्लास्ट हो सकता है। और मैं अच्छा कंपनी का कैपेसिटर लगा रहा हूँ, ये केल्ट्रॉन कंपनी का कैपेसिटर है जो कि अच्छा होता है। तो आप देख सकते हो मैं तीनों को लगा दिया कैपेसिटर, जो मेन फिल्टर का काम करता है। और जो दो छोटा सा कैपेसिटर होता है वो ड्राइवर बोर्ड या तो फिर माइक बोर्ड, टेस्टेबल बोर्ड के लिए काम करता है उसमें। तो इसको पहले सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो देख सकते हो ये पे अच्छे से सोल्डरिंग करना होगा, नहीं तो बाद में प्रॉब्लम हो सकता है। और दोस्तों एक बात, ये जो छोटा छोटा एम्पलीफायर होता है इसी में ही साउंड फटा फटा हुआ प्रॉब्लम ज़्यादा आता है, गेन कम हो जाता है, साउंड लो हो जाता है, ऐसा प्रॉब्लम आता है इसमें ज़्यादातर छोटा एम्पलीफायर में, जो कि 250 वाट के नीचे जो होता है छोटा छोटा। 500 वाट भी होता है, आउज़ा मॉडल में जो आता है 500 वाट, 1000 वाट ऐसा भी होता है, लेकिन वो उतना ज़्यादा नहीं होता है ख़राब। लेकिन छोटा वाला बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है क्योंकि इसमें ज़्यादातर यूज़ होता है ये। और 500 1000 वाला जो होता है वो बड़ा बड़ा जो आप प्रोग्राम होगा उसमें यूज़ होता है, तो उतना ज़्यादा ख़राब नहीं होता है। लेकिन छोटा वाला में ये ज़्यादातर ख़राब होता है इसलिए क्योंकि ये ज़्यादा भाड़ा में जाता है ये। तो आप देख सकते हो मैं एक्स्ट्रा जो लगा रहा हूँ वो अलग से, एक ग्राउंड के साथ और एक
प्लस जो वोल्टेज होता है उसमें लगा रहा हूँ बाहर से। तो आप देख सकते हो इसमें उल्टा सीधा देखना होगा आपको और उसके बाद लगाना होगा। दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो देख सकते हो छोटा कैपेसिटर को मैंने लगा दिया। अभी बोर्ड को मैं फिट कर दूंगा। और दोस्तों ये जो कैपेसिटर जो मैंने रिप्लेस किया और उसके बाद मैं साउंड दे रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ। आप देख सकते हो मैं चेक कर रहा हूँ, कभी भी उल्टा हो सकता है। मैं हाथ लगा के सीरीज बोर्ड में लाइन देके चेक कर रहा हूँ कहीं भी कैपेसिटर गर्म हो जाता है क्या, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है जो उसका मार्किंग किया हुआ प्लास्टिक लगा हुआ होता है प्लस माइनस का, वो उल्टा भी हो सकता है। तो ऐसा भी हुआ है मेरे साथ। प्लस माइनस सीधा ही था लेकिन उसके बाद भी फट गया है हीट होके। तो इसीलिए पहले डायरेक्ट नहीं लगाना है, आपको कैपेसिटर लगाने के बाद वो सीरीज में दे के कैपेसिटर को चेक करना होगा हाथ लगा के कि कोई भी कैपेसिटर गर्म हो रहा है क्या। तो आप देख सकते हो 21 22 ऐसा कुछ वोल्टेज आ रहा है जो कि सीरीज वोल्टेज में दे रहा हूँ मैं। तो सही है, वोल्टेज तो सही है। अभी फिर भी साउंड सेम आ रहा है, ऐसे ही फटा फटा हुआ आ रहा है। तो अभी भी वोल्टेज भी सही है लेकिन फिर भी साउंड फटा फटा हुआ आ रहा है। तो अभी चेक करते हैं कहाँ पे प्रॉब्लम होगा, ड्राइवर बोर्ड में कोई प्रॉब्लम होगा। अगर साउंड फटा फटा हुआ आता है ज़्यादातर जो ड्राइव वोल्टेज जो होता है बायोसिंग वोल्टेज, तो उसमें कभी कभी वोल्टेज लो हो जाता है, मतलब पीसेट ख़राब हो जाता है, तो उस टाइम फटाफटा साउंड आता है। लेकिन इस केस में ऐसा नहीं है। तो आप देख सकते हो ये जो बेस्ट ट्रेवल माइक बोर्ड होता है इसमें मैं हाथ लगा रहा हूँ तो कोई भी गेन नहीं आ रहा है, इसमें हार्मिंग नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसमें जो बेस टेबल बोर्ड होगा उसमें ही कोई प्रॉब्लम होगा, फॉल्ट होगा, क्योंकि इसमें कोई ट्रांजिस्टर खराब हो सकता है इसमें, क्योंकि उसमें कोई गेन नहीं आ रहा है लेकिन उसमें हाथ लगाने से ज़्यादा गेन आना चाहिए। और एक बात, ये जो ऑक्स का जो कनेक्शन होता है उसी में आप देख सकते हो ये सॉकेट लगा हुआ है लेकिन वो भी हिल डुल रहा है, तो उसको मैं ठीक कर दूंगा बाद में। अभी साउंड सेम प्रॉब्लम में है, अभी साउंड कोई भी चेंज नहीं हुआ है। तो अभी ड्राइवर बोर्ड में चेक करेंगे इसमें गेन आ रहा है कि नहीं। तो अभी मैं जब ड्राइवर बोर्ड में हाथ लगा के चेक कर रहा हूँ तो इसमें तो गेन आ रहा है, यहाँ पे भी मैं चेक कर रहा हूँ गेन आ रहा है। लेकिन इसमें जब आ रहा है गेन आउट होके यहाँ पे बेस ट्रेवल होके ऑक्स लाइन होता है, इसमें ऑक्स कनेक्शन देख सकते हो यहाँ पे आ गया है, लेकिन इसमें कोई भी गेन नहीं है। और गेन भी होगा होता तो उतना ज़्यादा नहीं हमिंग करता है। तो इसमें प्रॉब्लम होगा मेरे को लग रहा है, तो इसलिए ये बोर्ड को देखेंगे। और जो ऑक्स का जो वॉल्यूम होता है उस पर भी चेक कर रहा हूँ मैं, उसमें भी गेन आ रहा है लेकिन उतना गेन नहीं आ रहा है जितना आना चाहिए। तो देख सकते हो मैं बोर्ड को खोल दिया हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हो पहले ड्राइवर बोर्ड को भी किसी ने छेड़खानी किया हुआ है, क्योंकि इसमें जो साउंड फटा फटा प्रॉब्लम आ रहा है उसको लग रहा था यहाँ पे प्रॉब्लम है, इसलिए वो चेक किया लेकिन ये सही था। लेकिन बोर्ड इस बोर्ड में प्रॉब्लम था तो मैं इसलिए उस बोर्ड में नहीं चेक किया, यहाँ पे चेक कर रहा हूँ मैं अभी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जब हाथ लगा रहा हूँ तो उतना गेन नहीं आ रहा है। तो
अभी चेक करते हैं, यहाँ पे ट्रांजिस्टर होता है बेस टेबल के लिए और ऑक्स लाइन के लिए, तो उसमें जो ट्रांजिस्टर होगा उसको पहले चेक करते हैं और रिप्लेस करके भी देखना होगा। यहाँ पे गेन आ रहा है, ओके, लेकिन उसमें नहीं आ रहा है। यहाँ पे गेन आ रहा है लेकिन इसमें नहीं आ रहा है। यहाँ पे ज़्यादा गेन आना चाहिए क्योंकि ऑक्स लाइन ट्रांजिस्टर लगा के थोड़ा गेन हाई हो जाता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं बोर्ड को खोल के यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है इसको रिप्लेस कर दिया। आप देख सकते हो ये दोनों ट्रांजिस्टर में रिप्लेस कर दिया। इसका नंबर है 1815L, जो कि मेरे पास 1815L तो नहीं था। 1815 जो C1815 वो ही लगा दे रहा हूँ। वो 1815L जो होता है UTC कंपनी का आता है वो, तो मैं अलग से, मेरा अलग कंपनी का है तो उसको लगा के अभी देख सकते हो यहाँ पे लेग काट रहा हूँ मैं। ये जो दो ट्रांजिस्टर है दोनों को रिप्लेस कर दिया मैंने। तो अभी एम्पलीफायर ओके हो गया और साउंड क्वालिटी भी आ गया है अच्छा सा, और गेन भी हाई हो गया। ये दोनों में चेंज किया तो अभी साउंड क्वालिटी भी आ गया, कोई फटा फटा साउंड भी नहीं आ रहा है और गेन भी थोड़ा हाई हो गया। तो अभी देख सकते हो मैं रिप्लेस कर दिया। तो बोर्ड को फिट कर लेते हैं पहले और उसके बाद आपको साउंड सुना के चेक कराता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक वायर खुल गया है तो इसको भी मैं लगा देता हूँ। जो वॉल्यूम जो माइक्रोफोन का लाइन होता है उसका लाइन वायर खुल गया है, तो उसको पहले लगा लेता हूँ। देख सकते हो ये लगा लिया मैंने। अभी साउंड क्वालिटी अच्छा आ रहा है तो आपको मैं साउंड लगा के भी चेक कराऊंगा। तो मैं बोर्ड को फिट करके आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने बोर्ड को फिट कर दिया। तो और जो इसके साथ हामिंग ज़्यादा ना आए, ये ग्राउंड के लिए लगा हुआ है बोर्ड में। ये आउजा मॉडल में ही होता है ऐसा कुछ सिस्टम, क्योंकि ज़्यादा हामिंग आने से वो ग्राउंड होता है। जो प्लेट लगा हुआ है उसके माध्यम से ग्राउंड मिलता है और हामिंग ना आता है। नहीं तो आप लाइन लगाने के साथ साथ एक हों करके आवाज़ आ जाएगा, तो इसीलिए वो लगा हुआ होता है, जो प्लेट एक लगा हुआ है। आप सोचो कि ये क्या चीज़, ये तो बॉडी के साथ लगा हुआ है, कुछ भी तो नहीं है, लेकिन उसका भी काम है। जब हाई गेन होता है तो उस टाइम ये हों करके आवाज़ आता है हमिंग का, तो उसको ही काम करता है ये प्लेट। तो आप देख सकते हो मैं सेट कर दिया। ये बोर्ड के साथ एकदम आमने सामने लगा हुआ आता है ताकि ज़्यादा हमिंग ना आए। और जो कैपेसिटर बोर्ड है उसका मैं नाट अभी भी फिटिंग नहीं किया हुआ, इसका नाट फिटिंग करके आपको साउंड चेक करा के सुनाता हूँ। कैपेसिटर बोर्ड जो होता है इसका नाट लगा के आपको साउंड चेक करा के मैं सुनाता हूँ। और साउंड एकदम क्लियर हो गया है और साउंड का गेन भी हाई हो गया है। आप देख सकते हो जो लेवल लाइट है वो कितना लेवल तक चलता है, आप देख सकते हो। आप देख सकते हो साउंड भी सुन सकते हो कैसा साउंड आ रहा है। और आप देख सकते हो लेवल लाइट का जो रेड वाला LED है वो ब्लिंक कर रहा है, एकदम ओके हो गया है साउंड। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो। और आप साउंड सुन सकते हो कैसे साउंड आ रहा है। तो थैंक यू।